वेलकम टू द ग्रेट आइडिया चैनल। दोस्तों, आज हम रिमोट का प्रॉब्लम सॉल्व करने वाले हैं, तो चलिए देखते हैं। दोस्तों, किसी भी शार्प ऑब्जेक्ट का आप अगर यूज़ कर रहे हो तो ज़रा संभाल के करें। रिमोट कंट्रोल की जो पीसीबी है उसे हम पेट्रोल की 2 बूंदों से साफ कर लेंगे। उसके हाँ दोस्तों, यह भी 2 बूंद ज़िंदगी के ज़रूरी है। और चाहे तो रिमोट कंट्रोल की बॉडी हम सर्फ से साफ कर सकते हैं, मगर उसे सूखने के बाद ही फिट करना है। दोस्तों, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।